गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल शाह ब्लॉग। आप लोग कैसे हैं? आई होप कि आप लोग ठीक होंगे। तो आज सैटरडे है, वीकेंड, तो मैं सुबह से अपना रूटीन शुरू कर रही हूँ। आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है। आज मुझे कोल्ड और कफ हो रहा है बहुत। रात भर हो गई मुझे परेशान होते हुए। तो चलिए गाइस आज शुरू करते हैं। मैं ब्रश करके किचन में आ गई थी, तो ये मेरी चाय बन रही है गर्मा गर्म, और ये मेरे एग बॉयल हो रहा है। आज मैं एग बॉयल और चाय लूँगी। मेरा बेटा सो रहा है अभी, ये सो रहा है आज। यहाँ पर मैं आ गई थी किचन में, तो मेरी रात की कल बहुत मज़ेदार कड़ी है लंच में। ये मेरे बेटे की निकाली है और ये मैंने रोटी बनाई है। मेरा बेटा खेल रहा है, अब हम दोनों लंच करेंगे। तो चलिए आप मेरे साथ लंच कीजिए, एंजॉय कीजिए। ये देखिए मेरे बेटे ने क्या हाल करा है। अब मैं जब लंच कर लूँगी तो फिर इसको ठीक करूँगी। तो चलिए है बाहर, चले लंच करने चले। कल से बहुत मौसम ठंडा है, धूप का कोई नाम निशान नहीं है भाई, बहुत ठंड है। हम दोनों का लंच अब हो चुका है, तो अब ये थोड़ा सा ठीक कर लूँ। मैस कर दिया है बेटे ने मेरे। तो चलिए फिर अपने काम पे लगते हैं। नो बेटा, ठंडी हो रही है फ्रिज। आइए चलिए, बंद कर दीजिए फ्रिज को। क्या कर देते हैं, बहुत सर्दी है। आइए चलिए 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 मेरे पास, बाहर मेरे साथ चलिए। आइए आइए बाहर। बेटा नहीं है मेरा, तो फिर ठीक है, मैं नहीं बात करूँगी बेटे से। तो यहाँ पर मेरा क्लीन हो गया है, ये देखिए मैंने सब कर दिया। ये कागल है भैया, बात कर रहे हो अप्पू? देखो आज, अरे वाह मेरा बेटा बहुत अच्छा लग रहा। चलो अब निन्नी निन्नी कर लो, ठीक है? फिर शाम में उठेंगे, फिर कॉफ़ी पियेंगे, ठीक है? चलो आ जाओ, चलो निन्नी कराते हैं आपको। तो मेरा काम अब हो चुका है, साफ़ सफाई, खाना भी खा लिया हम लोगों ने। अब जा रहे हैं हम थोड़ा सा सोएंगे, फिर उसके बाद शाम में उठेंगे तब काम करेंगे। मैं नमाज़ पढ़ के आ गई हूँ असर की। अब मैं जा रही हूँ बाहर। आज भी बहुत मौसम ठंडा है, बाहर कपड़े लौट पलट कर लूँ, क्योंकि कपड़े तो सूख ही नहीं रहे हैं, और हाथ के धुले कपड़े होते हैं तो बिल्कुल नहीं सूखते, सब गंदे पड़े हुए हैं। यहाँ पर सारे मोजे कपड़े सब गीले पड़े हुए हैं। कल से बारिश हुई थी, तो ये देखिए मौसम कैसा हो रहा है, ठंडा। यहाँ कंस्ट्रक्शन चलता रहता है हमेशा, कुछ ना कुछ होता ही रहता है। देखिए इतनी सर्दी में थोड़ा काम बंद है ना। आसमान में सारे मज़े का लग रहा है सब। बाहर निकलकर मेरे सारे पौधे जल गए हैं, टाइम ही नहीं मिलता मुझे कुछ करने का। वहाँ दिन भर कपड़े गंदे करते रहते हैं, कभी भिगो लिया, कभी कुछ करा, कुछ ना कुछ तो ही रहता है। मौसम है तो बहुत ठंडा, लेकिन बहुत मज़ा आ रहा है इस वक्त। आग जलाओ, बारबेक्यू करो, बहुत मज़े का लगेगा सब कुछ। सर्दियों में यही तो अच्छी चीज़ होती है, क्या आप खा भी लीजिए, बना भी लीजिए, पहन भी लीजिए, सब काम कर लीजिए। विंटर बहुत अच्छे होते हैं। मौसम बहुत ही सर्द है यहाँ पर, और 2 दिन से धूप ही नहीं निकली। कल तो पूरे दिन बारिश हुई थी, रात भर बारिश हुई है। अल्लाह ताला बारिश को रहमत बनाए, जहमत ना बनाए, पाक परवरदिगार। क्योंकि और भी लोग हैं जिन्हें ज़रूरत है, बेचारे बहुत सारे लोग हैं जिनके पास घर नहीं होता, लोग बाहर सो रहे हैं। अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए, तो मदद करें उनकी सब। अब मैं किचन में आ गई हूँ। मेरा फेवरेट काम कॉफ़ी मैं कॉफ़ी पीती हूँ, बहुत पसंद करती हूँ। चाय और कॉफ़ी मुझे बहुत अच्छी लगती है। तो अब मेरा बेटा सो रहा है, तो जब तक मैं कॉफ़ी तैयार कर लेती हूँ।
ये आ गई है मेरी कॉफ़ी। तो मेरा बेटा सो रहा है तो मैं इसको अकेले इंजॉय करूँगी। पता नहीं कब तक उठेगा, अभी सो रहा था। तो चलिए फिर आप भी मेरे साथ कॉफ़ी को एंजॉय कीजिए। पोएम पढ़िए अपनी। जॉनी जॉनी ईटिंग शुगर, नो पापा टेलिंग लाई, नो पापा ओपन योर माउथ, हा हा हा। अरे वाह, शाबाश। Johnny, Johnny, yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. Telling lie, no, Papa. Open your mouth, ha, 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 ha. जल्दी पढ़िए, जल्दी पढ़िए. Johnny, Johnny. Wahaj, come inside. Come inside. Wahaj. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. Telling lie, no, Papa. Open your mouth, ha, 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 ha. फ्रेंच फ्राइज खाएंगे? बनाओ? मजे के खाएंगे ना? क्या कर रहे हो बेटा? चीची खाएंगे? बनाओ? बना लूं? पाल दो पहले, जल्दी दो प्यार। पाला से दो, पुच्चा पुच्चा दो। नहीं दोगे तो ठीक है, फिर चिज्जी भी नहीं बनाऊंगी मैं, फिर चिज्जी भी नहीं बनाऊंगी। तो पहले पाल लो। बहुत सारा था दीदी बेटा, बहुत नखरे हो रहे हैं। देखो अभी संभाला था, फिर खराब करना शुरू कर दिया है ना। दिन भर यही काम है ना बेटा, है ना बाज? मेरा बेटा पाला था। तो हम चिली पटेटोज बनाने जा रहे हैं अपने बेटे के लिए। और ये मैंने आलू मंगाए हैं। आलू को मैं पील करूँगी और फिर इसको फ्रेंच फ्राइज़ की तरह बना के फिर बनाती हूँ। चलिए, यहाँ पे मैंने ये कोट करके रखी मैदा में छील कर। अब मैं इनको फ्राई करती हूँ। कुछ करके रखे हैं मैंने, ये देखिए, ये देखिए अच्छे फ्राई हो रहे हैं। बेटा मेरा, ये मैंने प्याज कट करी है, 1 घंटी है, 1 हरी मिर्च है, और मेरे पास गाजर रखी थी तो मैं ये डाली हूँ, इस बहाने मेरा बच्चा खा लेगा। और ये लहसुन है जो मैं यूज़ करूँगी इसमें, हरा धनिया ये मैंने बना के रखे हैं, ये मैंने कॉर्नफ्लोर घोल के रखा है, और मेरे पास सॉसेज है। तो चलिए फिर बनाते हैं। सबसे पहले इसमें तेल डालते हैं, गरम करते हैं, और फिर लहसुन डाल देते हैं। हमने कट करके डाला था, रखा था। आज कुछ खाने का ऐसा नहीं बनाना था, मेरा रखा है तो मैंने सोचा आइए बेटे के लिए कुछ बनाती हूँ अपने। बहुत ही सिंपल अपने तरीके से बना रही हूँ ये मैं चिली पटेटो। इसमें मैं अपनी ये सब डालूँगी। बच्चे खा लें शौक से, बहुत ही बात होती है ना। बच्चे आजकल कुछ नहीं खाना चाहते हैं। यहाँ पे मैं अब सॉस डालूँगी। तो ये मेरे पास डार्क सोया सॉस है, ये डालूँगी थोड़ा सा, 1 टीस्पून के बराबर। और ये मेरा विनेगर है वाइट, ये डालूँगी। ये मैं अपने स्टाइल में बना रही हूँ। मेरे पास केचप भी है तो वो भी डाल रही हूँ, 1 टेबल स्पून, क्योंकि मेरा बेटा खाएगा तो मैं इसमें चिली वाला नहीं डालूँगी। मैं सॉसेस को गरम करूँगी। और अब मैंने जो ये कॉर्नफ्लोर करके रखा था, इसमें थोड़ा कलर डाल दिया था, पिंच। तो आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, इससे कलर अच्छा आएगा।
देखिए कितने मज़ेदार लग रहे हैं। अब मैंने जो फ्राई करके रखे थे पोटैटो, उसके फ्राइज बना के तो ये मैंने ऐड कर दिए हैं। मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। तो ये देखिए मेरे तैयार हो गए हैं। अब मैं इसमें सेसमी सीड और स्प्रिंकल कर दूँगी इसमें। ये देखिए मार्केट जैसे मज़ेदार मेरे स्टाइल में। हरा धनिया भी डाल दूँगी थोड़ा सा। ये मेरे बन चुके हैं। अब मैं सर्व करूँगी अपने बेटे को। ये आ गया गर्मा गर्म अपने बेटे के लिए। बेटे को सर्व करती है मम्मा। आपके पास कोई भी वेजेस हो, जैसे कि आप इसमें कैप्सिकम भी डाल सकते हैं, ग्रीन और रेड, येलो, जो चाहे डाल सकते हैं। मेरे पास यही था तो मैंने ये डाल दिया। तो मेरा बेटा खाएगा। बाहर खाइए, अभी तो गर्म है बेटा, थोड़ा ठंडा हो जाए। बहुत ही मज़े के लग रहे हैं ये। आज कैसा लगा? मज़े का है? चलिए खाइए। मैं मम्मा भी खा रही है। मज़े का? मम्मा के भी खाओगे? मेरा बेटा अच्छे लग रहे ना आज? मेरे बच्चे को अच्छा लगा। गरम है, गरम है, ठंडा हो जाए जब खाइएगा। देखिए मेरा बेटा एंजॉय कर रहा है इसको, कितने शौक से खा रहे हैं माशाल्लाह से। मैंने इन्हीं की वजह से कोई चिली सॉस नहीं इसमें ऐड करा है। मज़े का है आज मेरा बच्चा, मेरा प्यारा सा गुड्डा। तब गंदे कपड़े कर लिए आपने अपने। हाँ खाइए। मम्मा ने कैसे बनाया? मज़े का है? बाबा करेंगी आ है। चलिए खाइए, एंजॉय कीजिए अपना। ये चीज़ें शौक से खाते हैं आप। हाँ आज का दिन थोड़ा चैलेंजिंग रहा कफ और कोल्ड के साथ, फिर भी हमने आपके साथ एक मज़ेदार चिली पटेटोज़ की रेसिपी शेयर करी है। तो आप लोग बताइए आपको कैसी लगी, अपना एक्सपीरियंस ज़रूर हमें शेयर कीजिएगा। और मैंने मेरे बेटे को छोटी सी पोयम सिखाई है। तो मैं आपको अगले व्लॉग में मिलती हूँ। तब तक अपना ख्याल रखिए। अगर आपको ये मेरा व्लॉग पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़, फिर मिलेंगे।